बदलते मौसम के साथ बाबर होने वाला सर्दी, जुकाम, गला खराब या कभी कभी बुखार, उसके लिए शानदार उपाय आपके सामने पेश करता हूँ। 50 ग्राम आपको काली मिर्च लेनी है, 250 ग्राम चीनी के बतासे लेने हैं। इन दोनों को आप अच्छे से मिक्सी में डाल के इसका चूर्ण तैयार कर लें। 1 गिलास दूध ले लें और चुटकी भर हल्दी गर्म दूध के अंदर अच्छे से मिला लें। अब आपने जो चूर्ण आपने तैयार किया है उसको 1 चम्मच आप लें और ऊपर से ये चुटकी भर हल्दी वाला दूध पी जाए। यकीन माने आपकी इम्यूनिटी एकदम स्ट्रांग हो जाएगी और बाबर होने वाला सर्दी जुकाम, आपको बुखार नहीं होगा। धन्यवाद।